दोस्तों, कुरान पाक की एक सूरा है सूरह कुरैश, और उसकी बरकत ये है पढ़ने की कि अगर आप उसको खाने के बाद पढ़ेंगे तो आपका पेट कम हो जाएगा, आपका पेट अंदर चला जाएगा। और सूरह कुरैश के पढ़ने वाले को खाना खाने के बाद यूरिक एसिड और कोलेस्ट्रॉल के मसाइल नहीं होते। और इसकी एक फजीलत ये भी है कि इंसान वक्त से पहले बूढ़ा नजर नहीं आता और उम्र कम नजर आती है। तो कोशिश किया करें कि खाना खाने के बाद सूरह कुरैश, छोटी सी सूरह है, इसको याद कर लें, इसकी तिलावत किया करें, इसको पढ़ा करें। आपकी सेहत के लिए और आपकी जो अपीयरेंस है उसके लिए बहुत कारआमद साबित होगी और सवाब अलग से मिलेगा।